Oxygen, water, food, etc. We should keep our environment clean and safe for around 143 countries across the globe. On 5th June every year, it was instituted by the United Nations with an objective to minimize human interference with the environment. Since 1974, world in want to tell a few words about environmental day. For the World Environment Day is celebrated every year on 5th June to spread awareness and purposes policies for the protection of World Environment Day is celebrated on every year. I am here to put light on Environment Day. Our environment consists of all living beings as well as their surroundings. A healthy environment is one that is sustainable for a long period of time. First, celebrate World Environment Day on 5th June 1974. There is a tradition of celebrating the day with an unsponsored dance. I hope you will listen me carefully. World Environment Day is observed by around 143 countries across the globe on 5th June every year. It was instituted by the United Nations with an objective to minimize human interference with the environment. Since 1974, World Environment Day is celebrated every year with a specific... Myself, Fahim Shakir Runyal, from class 9th. I want to tell a few words on Environment Day. Today, our school has decided to dedicate this morning assembly to celebrate World Environment Day, a day decided to honoring our planet and reflecting on the importance of environmental conservation. In just a few words, I want to remind each and every one of us about the urgency of our actions and the power we hold in shaping a sustainable को दुनिया भर में बनाया जाता है। पहली बार आलम यमल मायूलाद पर जून 1973 को बनाया गया था। आकिम यमद हर साल आलम यमल मायूलाद के लिए एक नई मौजूमत आता है। ये आलम यमल मायूलाद 2023 को मौजूम एनवायरनमेंट डे। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे इज सेलिब्रेट ऑन 5th जून एवरी ईयर। It is celebrated all over the world. This day reminds us to take care of our environment. आलूदगी से नजात नहीं है कोई चीज इससे मुजीर खतरे में है इससे नजमा हयात दीगर उस्ताद और जानवरों का इम्तिजाज है। हमारा फर्ज है कि हम अपने माहौल को साफ सुथरा रखें। यूं में माहौलियात पहली बार 5 जून 1974 को मनाया गया था। Today's occasion, World Environment Day. My dear brothers and sisters, environment means our surrounding. If our surrounding is polluted, then we can't stay fit and healthy. And environment pollution become a biggest threat on mankind, but only man contribute in pollution. Today, we fulfill need and cause air, water and soil pollution. Which we should instruct metal very first. कौन करो ये सवाल क्यों किया है ये इंसान? नदी में है गंदगी कैसे पाप करेंगे? काट रहे पेड़ तो शाओ कैसे होएगी? तरस रहे हो बारिश की तलाश में। खेत पूरे सूखे तो फिर फसल कैसे होएगी? नदी में गंदगी क्यों? पाप कैसे धोएंगे? काट रहे पैर तो शाओ कैसे रहेगी? तरस रहे पानी की बूंद की तलाश में पैर
पेड़ तो बचाओ ना, पेड़ तो लगाओ ना, थोड़े देश को बचाओ ना, पेड़ तो लगाओ ना, थोड़े देश को बचाओ ना। I am Simreen Bhatt, student of 7th class. Today I am going to express my views on the topic World Environment Day, which is celebrated all over the world on 5th of June, Environment Day. World Environment Day. World Environment Day is celebrated on 5th June every year. It is celebrated all across the world. मेरा नाम रविंदर सिंह है, मैं 7th कक्षा का छात्र। आज आपके सामने World Environment Day है और यह पूरे वर्ल्ड में बनाया जाएगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि वर्ल्ड एनवायरनमेंट यानी हमारा पर्यावरण, और यह पर्यावरण हमारी वजह से ही बहुत खराब हो चुका है। रेस्पेक्टेड कलीग्स एंड डियर स्टूडेंट्स, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे है और ये डे जो है हर साल मनाया जा रहा है 1974 से। थोड़ा सा आपको बताऊं इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के बारे में। 1972 में स्टॉकहोम स्वीडन में एक यूनाइटेड नेशंस कॉन्फ्रेंस ऑन डेवलपमेंट मुनाकद हुई और इस कॉन्फ्रेंस का ये नतीजा निकला कि यूनाइटेड नेशंस इन्वायरमेंटल प्रोग्राम जो है एस्टेब्लिश हुआ 15 जून 1972 को, और दुनिया के जितने भी मेंबर कंट्रीज थे उन्होंने यूनाइटेड नेशन आ रहे के उन्होंने ये एक अहद किया कि हम इन्वायरमेंट को सेफगार्ड करेंगे, इन्वायरमेंट को पोल्यूट होने से बचाएंगे। क्योंकि अगर देखा जाए तो दुनिया के अंदर इंसानियत के लिए जो आज की डेट में जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो है इन्वायरमेंटल पोल्यूशन। जैसे आपको पता है कि दुनिया की पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रही है, सड़कें बन रहे हैं, मकान बन रहे हैं, फॉरेस्ट के ऊपर काफी दबाव है, डिफॉरेस्टेशन हो रही है, जंगलात का कटाव हो रहा है, चाहे वो एग्रीकल्चर पर्पसेस के लिए है या कंस्ट्रक्शन के लिए हम करते हैं, फायरवुड के तौर पे हम लकड़ी का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा एक बहुत बड़ा जो डिस्ट्रक्शन जो है वो मुझे लगता है ये जो आग लगती है आपने देखा होगा हमारे आसपास, तो इससे भी बहुत ज्यादा नुकसान होता है। जंगलात का कटाव बहुत ज्यादा हो रहा है, उसके मुकाबले में पेड़ कम लग रहे हैं। तो इसके लिए मैं आप लोगों को एक सजेस्ट करूंगा, मेरे जहन में एक आइडिया है कि अगर हम हर साल अपने बर्थडे पर एक पेड़ लगाएं और उसके बाद यह हद करें कि जब तक जिंदा है इस पेड़ की परवरिश करेंगे, इस पेड़ को बचाएंगे, इसकी हिफाजत करेंगे, तो काफी हद तक मुल्क में हमारा एनवायरनमेंट जो है ठीक हो सकता है। अभी आपने देखा होगा पिछले कुछ महीनों से 2023 के स्टार्टिंग से बारिशें हो रही हैं, बहुत ज्यादा बारिशें हो रही है। अगर आप अपने बुजुर्गों से पूछेंगे तो वो कहेंगे कि हमारी उम्र हो गई इतने साल, 50 साल, 60 साल, 70 साल, लेकिन इस तरह का हमने नहीं देखा था, इस तरह की बारिशें, ये इस तरह का हमने समय नहीं देखा था। ये भी एक इन्वायरमेंटल कंसर्न है। आपको पता है कि ग्लोबल वार्मिंग से जो वाटर लेवल है सी का वो बढ़ रहा है। जैसे हम किसी जमाने में जब स्टूडेंट हुआ करते थे तो उर्दू में सोशल स्टडीज हुआ करती थी तो पढ़ते थे कि अगर जमीन के 10 हिस्से किए जाएं तो 7 हिस्से पानी है और 3 हिस्से खुश्की है।